दिन है सुहाना तो हम लोग चल दिए नदी में। मेरा गांव का रास्ता थोड़ी घिस गया है, थोड़ी नहीं ये तो पूरा घिस गया। इस रास्ते में तो कोई घोड़ा भी आना नहीं। इस रास्ते में चलकर धन्नो को भी हार्ट अटैक आ गया, फिर थोड़ी मरम पट्टी। चाहे जो भी हो, हमारा धन्नो का भी साथ। उसके बाद एक बार रुके ठंडी ठंडी जूस के लिए, वहाँ एक क्यूट सा पपी भी था। और हम फाइनली नदी आ पहुँच गया। बहुत लोग स्विमिंग कर रहा था तो हम भी डूब गया पानी में राधे राधे बोलकर। उसके बाद नहा के धूप पर बाल सुखाने लगे। हमारे दोस्तों को भी देखो तो जरा। बाद नहा के हम माता जी की दर्शन भी किया। वहाँ पास ही बड़ा सा एक आम का पेड़ भी था। कर फिर थोड़ी पार्क में घूमकर फोटो वीडियो। घर जाने का टाइम भी हुआ आज के लिए।